क्या आपने कभी सोचा जब आप सो रहे होते हैं तो खराटे क्यों आ जाते हैं? तो देखो, जब आप सो रहे होते हैं तो आपकी गर्दन की मांसपेशियां इतनी ज्यादा ढीली हो जाती है कि आपकी सांस की नली सिकुड़ जाती है। फिर जब आप सांस लेते हैं तो हवा को अंदर बाहर जाने में दिक्कत होती है और आपका शरीर जैसे तैसे हवा को धकेलता है और उसी दौरान आपकी ढीली मांसपेशियां कांपने लगती है। वही कंपन एक जानी पहचानी आवाज बन जाती है जिसे हम खराटे कहते हैं। कभी कभी खराटे सिर्फ खराटे नहीं होते, वह आपका सेहत का एक गंभीर इशारा भी हो सकता है। तो अगली बार जब कोई जोर से खराटे ले तो सिर्फ हंसिए मत, समझ